क्या आप शर्मा देवशुनी यानी कि डॉग ऑफ गॉड्स के बारे में जानते हैं? हम आज के समय में कुत्तों को मनुष्य का सबसे अच्छा दोस्त मानते हैं, लेकिन आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि ये प्रथा देव काल से चली आ रही है। इंद्रदेव की एक पालतू श्वान थी जिसका नाम था शर्मा। जब प्राणियों ने इंद्र की गाय चुरा ली थी, तब इंद्र ने शर्मा को उन गायों की शोध में भेजा था। शर्मा को दिव्य श्वान माना जाता है, इसलिए शर्मा को देवशुनी भी कहा जाता है।